नमस्कार दोस्तों, आज हमारी टीम फिर से हाजिर है दिल्ली के बहुत ही सुंदर इलाके में जिसका नाम है कनॉट प्लेस, जिसको आप सिटी के नाम से भी जानते हैं। यहाँ पे हमारे को बहुत सारे डॉग्स मिले जो लगभग बहुत ही परेशानी में और उनके पेट सोते हैं, रहते हैं। आइए उनके हालात देखते हैं और देखते हैं कैसे हम उनकी मदद कर पाते हैं। हेलो दोस्तों, मेरा नाम है काज भाटी और मैं दोबारा से हाजिर हूँ। आज हम आए हैं सिटी के अंदर। यहाँ पर बहुत सारे डॉग्स हैं जिनको हमारे को फीडिंग देनी थी और हमारे को कुछ कॉल्स भी आई थी जो हमें बार बार कह रहे थे, सर सिटी आइए, सिटी आइए। सिटी में बहुत सारे डॉग्स हैं, यहाँ पर काफ़ी सारे डॉग्स आपको कवर करने चाहिए। तो आज हम यहाँ पर आते हैं और देखते हैं यहाँ पर कि हमें कितने डॉग्स मिलते हैं। और ये हमारी टीम है, ऊपर आएगा। तो अपनी इस टीम के साथ हम यहाँ पर आए हैं और इस टीम के साथ हम पूरी सिटी को कवर करते हैं। अन्य गलियों के अंदर एक बार जाके देखेंगे हमें कितने डॉग मिल पाते हैं। और जैसा कि जानते हैं कि मौसम बदलता जा रहा है, आप अपने घर के बाहर अगर आपको लगता है कि गर्मी ज़्यादा है और आपके घर के बाहर आपकी गलियों में कोई डॉग्स है तो आप एक काम कर सकते हैं, एक पानी की बोतल, पानी के जो छोटे छोटे बाउल्स होते हैं वो अपने घर के बाहर या अपनी गली के बाहर लगा सकते हैं ताकि उनको एटलीस्ट पानी मिलता रहे। इन डॉग्स को आप नुकसान ना पहुंचाएंगे। ये आपके दोस्त हैं, किसी तरीके का आपको हार्म नहीं पहुंचाएंगे अगर वो सिर्फ प्यार के भूखे हैं, सिर्फ प्यार ही चाहते हैं। चलिए आइए आज की एक्टिविटी शुरू करते हैं। और अगर आपको किसी भी तरीके का क्वेश्चन है तो आप हमसे कर सकते हैं किसी भी सोशल मीडिया के थ्रू, और हमसे डायरेक्ट आप हमको कॉल भी कर सकते हैं, व्हाट्सएप कर सकते हैं। चलिए आज की एक्टिविटी शुरू करते हैं, देखते हैं हम यहाँ पे कितने डॉग्स मिल पाते हैं। कि हमारी टीम किस तरीके से काम करती है और ये जो लोग हैं जो हमारे साथ काम कर रहे हैं ये बहुत ही ज़्यादा प्यार करते हैं एनिमल से और उनकी रिकवरी करने के लिए तैयार रहते हैं। हमारी कोशिश बस इतनी है कि दिल्ली के अंदर हम जितने अपने वॉलंटियर्स को बढ़ा पाएँ। उनके बेजुबान जानवर है, इनको कम से कम प्रॉब्लम, कम से कम उनको ऐसी सिचुएशन फेस करनी पड़े जिससे कि ये बुरी हालत में आ जाते हैं, इनको एक एक्सीडेंट हो जाता है, इनको खाने को नहीं मिल पाता है, ये बेचारे परेशान होकर कुछ घूमते रहते हैं। तो कोशिश हमारी इतनी है कि इनका जितनी हो सके उतनी हेल्प की जा सके। आइए देखते हैं इस मूवी में हम कितना आगे बढ़ पाते हैं। आइए शुरुआत करते हैं इसी मूवी को आपके साथ थोड़ा सा आगे ले सकते हैं। अच्छा लगता है ये सब देखना और करना, इनके लिए कुछ करना चाहते हैं तो आप भी हमारे साथ जुड़ सकते हैं और हमारी टीम के साथ जैसे हम मदद कर रहे हैं आप भी हमारे साथ आकर इसी तरीके से इनको फूड प्रोवाइड कर सकते हैं, अपनी हेल्प कर सकते हैं। बहुत ही ईजी स्टेप्स, आप हमसे कॉन्टेक्ट कीजिए, चाहे सोशल मीडिया हो, अपना व्हाट्सएप, वेबसाइट के